आज हम बनाएंगे सुपर टेस्टी चिकन। जी हाँ दोस्तों, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी और बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी, बिल्कुल सुपर डिलीशियस। तो नीलू जी की रसोई में बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ फ्रेंड्स आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए बोनलेस चिकन लिया है हमने आधा किलो। इसमें बेसन डालेंगे हम कम से कम 100 ग्राम बेसन ले लेंगे। अब इसमें हम ऐड कर लेंगे कुछ ड्राई मसाले, ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर लेंगे, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, और कुटा हुआ अदरक लहसुन ले लेंगे। हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर लेंगे, हाफ टी स्पून मीट मसाला पाउडर लेंगे, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर लेंगे। स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने से मसाले ये होता है कि चिकन का जो टेस्ट होता है बिल्कुल उभर के आता है। मसाले जो है अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसको हम साइड में रख देंगे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए, अच्छे से मैरिनेट होने के लिए, ताकि इसका फ्लेवर उभर के आएगी। अब इसको साइड में रख देंगे। कढ़ाई में हम डालेंगे कुकिंग ऑयल। हमने सरसों का तेल लिया है। आप जो कुकिंग ऑयल लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। सरसों के तेल में बहुत ही टेस्टी चिकन मटन बन के तैयार होता है। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें हम चिकन को डाल लेंगे। चारों तरफ फैलाते हुए चिकन को डालेंगे ताकि चिकन जो है हमारा अच्छे से फ्राई हो। गैस का फ्लेम जो है मीडियम नहीं रखेंगे। चिकन फ्राई कर रहे हैं, गैस का फ्लेम हाई रखेंगे, फिर अच्छे से चिकन को फ्राई करेंगे। चिकन जो है पानी को रिलीज करता है, तो गैस का फ्लेम हाई रख के अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि अच्छे से हमारा चिकन भुना पाएगा। चारों तरफ इसको अच्छे से फैला लेंगे। इसको चलाते हुए अच्छे से भुनेंगे। जब भी हम होटल में जाते हैं, किसी बड़े होटल रेस्टोरेंट में, तो देखिएगा लोग चिकन ताश खाते हैं जो बहुत ही महंगा मिलता है। आप घर पे बिल्कुल कम समय में कम खर्चे में चिकन ताश बना के तैयार कर सकते हैं भुजा के साथ खाने के लिए, शाम के टाइम में नाश्ते के लिए। तो देखिए अच्छे से हमारा चिकन जो है अच्छे से भुना गया है। कलर भी इसका चेंज हो गया है और बिल्कुल कुरकुरी और करारी चिकन हमारा भुना चुका है। अब इसको हम कढ़ाई से निकाल लेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, एक बार इस तरीके से चिकन ताश बनाकर खाएंगे तो बार बार बनाकर खाना चाहेंगे। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। जो तेल बच गया है इसी में हम प्याज डालेंगे। 2 से 3 प्याज हमने ले लिया है। प्याज को डाल करके अच्छे से भुनेंगे जब तक कि प्याज का कलर चेंज नहीं हो जाता है। ज़्यादा इसको नहीं भुनेंगे, कलर चेंज होने तक इसको भून लेंगे। तो देखिए कितने अच्छे से प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें हम ऐड कर लेंगे हरा मिर्च। 3 से 4 हरा मिर्च हमने ले लिया है। अब इसमें ऐड कर लेंगे हरा धनिया का पत्ता। इसे टेस्ट में 4 चांद लग जाता है। डाल करके इसको कम से कम 1 मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। बहुत ही सुपर टेस्टी हमारी चिकन ताश बन के तैयार होती है। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। अब इसमें हम जो फ्राई करके चिकन रखे थे इसमें डाल लेंगे और चलाते हुए कम से कम 2 से 3 मिनट तक इसको अच्छे से भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगती है, अच्छी लगती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और एक बार इस तरीके से ज़रूर बना के चिकन खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार बनाकर खाएंगे तो बार बार बनाकर खाना चाहेंगे। मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद है। एक बार आप भी ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। तो 2 से 3 मिनट तक अच्छे से भूनते हुआ हो गया है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो देखिए देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। जितना देखने में खूबसूरत लग रहा है उतना खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। बिल्कुल सुपर डिलीशियस, तीखी और चटपटी, खाने में इतना स्वादिष्ट कि एक बार क्या आप बार बार बनाकर खाना चाहेंगे। बच्चे बड़े बहुत ही पसंद करते हैं। आप भी एक बार बनाइएगा तो घर के सारे मेंबर लोग पसंद करेंगे, उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। तो एक बार इस तरीके से फ्रेंड्स ज़रूर बनाइएगा। इसको चिवड़े के साथ, लाई के साथ शाम के टाइम में नाश्ता के लिए सर्व कीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले रेसिपी के साथ। जहाँ रहिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।